क्या आपने कभी सोचा है कि अगर आसमान में उड़ता हुआ प्लेन अचानक गायब हो जाए तो जांच करने वालों को कैसे पता चलता था कि प्लेन में क्या हुआ था? इसके पीछे का राज है ये ब्लैक बॉक्स। लेकिन रुकिए, इसका नाम तो ब्लैक बॉक्स है पर असलियत में इसका रंग चमकीला नारंगी ब्राइट ऑरेंज होता है। अब आप कहोगे कि नाम काला और रंग ब्राइट ऑरेंज क्यों? तो सुनिए, ताकि अगर प्लेन समंदर में गिरे या घने जंगलों में तो मलबों के बीच इस चमकते रंग को ढूंढना आसान हो। ये बॉक्स स्टील और टाइटेनियम की ऐसी परतों से बना हुआ होता है कि ये 1100 डिग्री सेल्सियस की आग और समंदर की गहराई का भयानक दबाव भी झेल सकता है। इसमें पायलट की आखिरी बातचीत और प्लेन की पूरी कुंडली रिकॉर्ड होती है। तो क्या आपको ये फैक्ट पहले से पता था? कमेंट में बताइए और ऐसी और जानकारी के लिए फैक्टोफेल को अभी सब्सक्राइब करें।